फाइनली आई बॉट फॉर माई सेल्फ दिस केयर्स मी 2-in-1 हेयर ड्रायर एंड वॉल्यूमाइजर। यहाँ पे ना 4 ऑप्शंस होते हैं, लो, मीडियम, रेगुलर एंड हाई। सो आफ्टर आई वॉशिंग माई हेयर, मेरा जो हेयर है उसको मैं ड्राई कर रही थी। एंड मेक श्योर जब भी आप वॉल्यूमाइजर यूज़ करो तो आपका हेयर 70% ड्राई होना बहुत ज़रूरी है। इसमें ना रिजल्ट भी काफ़ी अच्छी आती है आपको। ऐसे तो आई रियली डिडेंट नो हाउ टू यूज़ इट, सो मैं ऐसे रैंडमली ऊपर से नीचे तक इसको चला रहा था। एंड वैसे भी आपको फ्लिपकार्ट, अमेजोन में बहुत ही चीपेस्ट प्राइस में इसको मिल ही जाएगा। एंड आई एम वेटिंग फॉर द रिजल्ट एंड रिजल्ट वॉज जस्ट अमेजिंग। माई हेयर वॉज फीलिंग सुपर सॉफ्ट एंड थोड़ा सा शाइन भी ऐड हो गया था। आई एम जस्ट ऑब्सेस्ड विद द प्रोडक्ट्स। तो आप लिंक लिखोगे ना तो कमेंट बॉक्स से लिंक